पहले वाले था। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस नुस्खे को ज़रूर आजमाएं क्योंकि बहुत ही लाभदायक है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए आज हम आपको एक औषधि बताते हैं। तो देखिए, मौसम बहुत गड़बड़ चल रहा है। वायरल फीवर, वायरल खांसी, जुकाम, बुखार सबको लगा पड़ा है। इस मौसम में खांसी के लिए सबसे बेहतरीन दवाई घर पे बनाएं तो ले लेते हैं लौंग, और लौंग को अच्छे से भून लें इस तरह से तवे पे, और भून के और इसके बाद इसको निकालते हैं। और जब तक हम भून रहे हैं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे, और बेल आइकन दबा दें और शेयर और लाइक कर दें। हम आपके भरोसे ही वीडियो बनाते हैं ना, इसलिए प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें। और देखिए, ये लौंग भून गई बिल्कुल, इतनी छोटी छोटी सी थी, और देखिए मोटी मोटी हो गई खूब। अब इसको अच्छे से कूटेंगे, खल्लड़ में इसको कूट लेते हैं। ज़्यादा होता तो मिक्सी में पीस लेते या सिलबट्टे से पीस लेते। इसको हम छोड़ा है तो इसलिए खल्लड़ में कूट रहे हैं, और कूट के इसकी दवाई बनाएंगे खांसी के। खांसी, जुकाम, बुखार तीनों के लिए है ये। अगर कफ वाली खांसी आपको आ रही है, बलगम वाली, तो बहुत ही ज़्यादा बेहतर दवा है ये। इसको अच्छे से कूट लेते हैं, थोड़ा महीन कर लें, इतना जितना आप कर सके महीन, मतलब इसका पाउडर बन जाना चाहिए। आप जितना महीन पाउडर बनाएंगे उतना ज़्यादा काम करेगा ये घरेलू नुस्खा। ये दादी नानी के ज़माने का नुस्खा है। ये मेरी नानी और मेरी दादी के ज़माने का नुस्खा है और बहुत ही काम आता है। दादी नानी की सिखाई हुई बातों में हम लोग विश्वास नहीं करते, लेकिन बहुत ही फ़ायदा मिलता है। तो देखिए, हमने कूट लिया, इसको एक कटोरी में निकाल लिया है। ये हमने 1 टीस्पून लिया है और एक हमने टेबल स्पून लिया है। तो हम टीस्पून से आपको दिखा रहे हैं, टीस्पून से मतलब आधा टीस्पून होना चाहिए, और एक बड़े टेबल स्पून में रख लेते हैं। उसमें हम गरम करेंगे तेल के संग अब, और इसको अच्छे से गरम करेंगे। देखिए, हमने गैस जला ली और 1 टेबल स्पून ले लिया हमने, और 1 टीस्पून से आधा टीस्पून हमने टेबल स्पून में लौंग का पाउडर रख दिया, और उसको सरसों के तेल से भर देते हैं टेबल स्पून को, और अच्छे से गरम करेंगे। अच्छे से गरम करके पका लेंगे, और पकाने के बाद उसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। जैसे सहने लायक हो जाए तो उसको पी लें। बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही अच्छा नुस्खा है, और इसको ट्राई ज़रूर करें। ट्राई क्या, ये औषधि है, बहुत ही अच्छी औषधि है। तो फिर मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।